हटाना है, कूड़ा कचरा को दूर हटाना है, अपने गाँव को सुंदर बनाना है। कूड़ा कचरा को दूर हटाना है, अपने गाँव को सुंदर बनाना है। स्वच्छ भारत का क्या है महत्व, आज सबको ये बताना है। कूड़ा कचरा को दूर हटाना है, अपने गाँव को सुंदर बनाना है। गली मोहल्ला साफ रहे तो होती ना कोई बीमारी, खिलते रहते सबके चेहरे, बनी रहे खुशहाली। हम सबको इस अभियान को मिलके सफल बनाना है। कूड़ा कचरा को दूर हटाना है, अपने ग्राम को सुंदर बनाना है। तो अंत में मैं यही कहना चाहूँगा कि स्वच्छता की जो सोच है, स्वच्छता की जो थीम है और जिस उद्देश्य से भारत सरकार यह स्वच्छता पखवाड़ा मना रही है, वो उद्देश्य तभी पूर्ण होगा जब हम सभी लोग ये संकल्प लें कि अपने क्षेत्र को, अपने गली मोहल्ले को साफ रखें, अपने समाज को स्वच्छ बनाएं, तभी ये अभियान सफल हो सकता है। धन्यवाद। श्रमदान का कार्यक्रम हो रहा है जगह जगह पे, उसको लेकर क्या क्या कहना चाहेंगे? गंगा घाट पे ढोली घाट जो है रतवारा रैनी मोड़, वहाँ पर साफ़ सफाई करवाए हैं और पंचायत भवन पर भी साफ़ सफाई भी करवाए हुए हैं और कर्मी लोग से भी, और पूरे अली गली जो होता है वो भी साफ़ करवाए हैं। अच्छा, ये भी आप क्या हुए ये बताइए सबसे पहले। हमें स्वच्छता पर्यवेक्षक रेणु देवी सुंदरपुर रतवारा से हैं, प्रखंड बंदरा है, डिस्ट्रिक्ट मुजफ्फरपुर है। स्वच्छता पर्यवेक्षक के द्वारा गांव गांव में जाकर के कुछ एक्टिविटीज देना था, चित्रकला बना करके डस्टबिन का, कुछ लेडीज का बताना था कि ये कचरा नीला डस्टबिन में डालना है, कुछ कचरा काला वाला आता है उसमें डालना है। आप किस तरह से लोगों को जानकारी दिए हैं? बोलते हैं गीला कचरा जो है हरे डब्बे में डाला जाएगा और सूखा कचरा जो है जो नीला डब्बा में डाला जाएगा, यही बताते हैं। और स्वच्छता के बारे में बताए हैं, जो जो पानी अली गली का जो पानी होता है किचन का, वो कहाँ जाता है, तो स्वच्छता में ही जाते हैं, सो गड्ढे में जाते हैं, यही बताए हैं। गली गली में जाकर वार्ड में ही जाके बताए हैं। अच्छा, तो कार्यक्रम में कितने लोग शामिल थे? शामिल थे आज का हाँ, आज का 50-60 हो रहे हैं साथ में शामिल थे। अच्छा, एक रैलियाँ भी निकालनी थी, जो बैनर के लिए रैलियाँ निकालना था, कहाँ कहाँ रैलियाँ निकाले हैं आप? वो निकाले हैं रैनी मोड़ डोली घाट से निकाल के यहाँ पंचायत भवन पे भी आए हैं। अच्छा, तो लोगों को क्या जानकारी दिए हैं रैलियाँ में? वही जानकारी दिए हैं, जो अली गली जो है साफ़ सुथरा रखना है और कचरा जो है इधर उधर नहीं फैलाना है, डस्टबिन में डालना है और साफ़ सफाई रखना है। और मांग जो है वो 30 रुपया का शुल्क जो होता है यूजर चार्ज वो देना है। अच्छा, आपसे कितने लोग संतुष्ट हुए? जिस गांव में, जिस टोले में, जिस मोहल्ले में जाकर आपने समझाया है, वहाँ के लोग आपसे संतुष्ट हुए, समझ पाए? समझ पाए। हमारा 3 नंबर में वार्ड नंबर 3 में जो है माझी टोला है, उसमें हमारा 100% माने मानता किए हैं। और में जो है उतना जागरूक नहीं है, उसको भी जागरूक देते हैं, वो अपना करेंगे, करवाएंगे उससे। अच्छा, आप स्वच्छता पर्यवेक्षक हैं, आपके अंदर को कितने कर्मचारी है, कितने आदमी काम करते हैं आपके अंदर? हमारे यहाँ काम करते हैं 33 साथ करते हैं, 32 करते हैं, एक हम सुपरवाइजर हो गए, 33 है। 14 वार्ड है 33 लोग जी। अच्छा, प्रत्येक दिन वो लोग जाते हैं कचरा लाने के लिए? हाँ, प्रत्येक दिन जाते हैं। आज के दिन जो संकल्प लिया जा रहा है और संकल्प दिया जा रहा है, गाँव गाँव घूम करके स्वच्छता पर्यवेक्षक के द्वारा कुछ निर्णय दिलवाया जा रहा है, कुछ लिया भी जा रहा है स्वच्छ के प्रति, भारत को स्वच्छ होने के लिए। आप क्या कहना चाहेंगे? भारत भैया स्वच्छता अभियान के तहत सरकार का पूर्ण जोर है, जो हर पंचायत में, हर परिवार में कचरा का उठाव होना चाहिए, जिसमें पिछले बार से ये लागू हुआ है और आज पूरे भारत के तहत हर पंचायत में मिशन है। उसमें हमारे सुंदरपुर रतवारा पंचायत बंदरा प्रखंड के मुखिया प्रतिनिधि मधुकर प्रसाद बोल रहे हैं, जिसमें आज पर्यवेक्षक ढोली घाट से लेकर सफाई अभियान का चलाए, वहाँ से अपना पंचायत भवन पर आए। यहाँ पे लगभग सैकड़ों आदमी थे, जिसमें वे अपना बात रखे
और मुझे बहुत अच्छा लगा। और हम भी बोले जो हर परिवार से कचरा उठाना है, हर परिवार से 1-1 रुपया देना है प्रतिदिन, जिसमें 30 रुपये के महीने जमा करना है। वही पैसे से संस्था चलाना है और अपने पंचायत को स्वच्छ बनाना है। यही मेरा मिशन है। अपने पंचायत के लिए क्या कहना चाहेंगे? अपने पंचायत के लोगों के लिए यही कहना चाह रहा हूँ कि हर परिवार से कचरा उठाव होना चाहिए और स्वच्छता के तहत रहेगा, जो बीमारी कम रहेगा, आगे का भविष्य में बदलाव होगा। यही मिशन है। क्या परिचय हुआ आपका? मेरा नाम मधुकर प्रसाद, मुखिया प्रतिनिधि, सुंदरपुर अतवारा पंचायत, बंदरा प्रखंड, मुजफ्फरपुर जिला। धन्यवाद। धन्यवाद।